सीधा कर लो चलो। करना थोड़ा कैमरा नहीं फोकस नहीं कर। हाँ दूसरी साइड में
सीधी कर बता रही है और काट सीधा और थोड़ा थोड़ा बस कम्बल दो हेलो मम्मा, मेरी गाड़ी ख़राब हो गई है। भाई को भेज दें और साथ मैकेनिक को भी भेज देना। उनको भाई को कहना वो उनको साथ लें। मैं चाचू के घर जा रही थी और रास्ते में गाड़ी ख़राब हो गई है मेरी। हाँ जल्दी भेजें, मैं इंतज़ार कर रही हूँ यहाँ पे बैठ के। हाँ जी, अल्लाह हाफ़िज़। ओके। Yes.